हेलो फ्रेंड, आप लोग कैसे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छा होंगे। तो आज आप लोग के भभुआ में दिखाएंगे गाड़ी के सर्विस। तो आइए हमारे वीडियो में बने रहिए। अगर हमारे नए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। देखिए गाड़ी के सर्विस कैसे होता है। तो हमारा गाड़ी के सर्विस पूरा हो गया। तो आज अब देख लो हमारे भभुआ का मार्केट। हमारे वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आइए अब मिलते हैं अगला नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हर हर महादेव।